एक बर्तन में थोड़ा पानी लिया है और हम लोग गैस भी चालू कर दिया, तो थोड़ा फोल्ड करेंगे। हाँ, तो गर्म होने के बाद दिखाती हूँ प्रोसेस। देख सकते हैं मसाला चाउमीन तो हमारे साथ बनी रही है। और देखिए हम इसे खोलेंगे, कुछ बर्तन पे, एक बर्तन पे रखेंगे, रख लिया है ऊपर चाउमीन रख दिया है। और इसका है ये मसाला है, मसाला देख सकते हैं। एक मसाला भी काम में आता है, आप लोग शायद इसको अंदर डालना, मतलब वो बर्तन के अंदर जो जहाँ पर हमने पानी रखा है दिखाते हैं। और इसको हम बीच में से तोड़ेंगे, ऐसे थोड़ा मरोड़ना है। मैं भूल गई, पैकेट में ही, पैकेट के अंदर ही तोड़ना था यार। तो हो गया, दिखाती हूँ प्रोसेस में कैसे दोनों को। हाँ, जगह हो गया, दिखाती हूँ। मैंने इतना नहीं, पूरा इसको भी देख सकते हैं आप। इसको तोड़ती हूँ बीच में से थोड़ा थोड़ा कर इसको हाफ फ्राई करूँगी, दिखाती हूँ। हाँ, यहाँ पर जो बच गया था इसको हम डालते हैं और उसको हाफ फ्राई करेंगे। आप ध्यान रखिए, आप इसमें कुछ भी ऐड मत कीजिए, ओके? कुछ भी नहीं, सिर्फ सादा पानी, जस्ट वाटर। हाँ, और कुछ भी नहीं गाइस, मैं बता रही, कुछ भी नहीं। और इसको थोड़ा हाफ, फुल नहीं, हाफ हाफ। जब नीचे वाला थोड़ा हो जाएगा तो उसको, नीचे वाला होगा, अभी थोड़ा ऊपर वाला देखते हैं। मैंने इसको उल्टा कर दिया, देखिए ऐसा ही देख सकते हैं। इसका बबल्स आ गए, देखिए। और कंटिन्यू कीजिए मेरे साथ। अब इसको ना, उसका पानी अलग करेंगे और ऐसे कर मतलब देख सकते हैं, वो नहीं आ रहा, देखो। तो गाइस इसको अभी 5 मिनट तक ठंडा होने के रखते हैं। ये कितने गर्म है, तो उसको ठंडा होने के लिए रखते हैं। और हम अभी मसाला लिया था, उसको फोड़ के भी रखिए, कुछ काट के रखा है, देखिए। दोनों मेन चीज़ तवे पर, हाँ, कढ़ाई पर ऑयल दिया है गर्म होने के लिए। तो जब तक गर्म होगा तो अब दिखा दें प्रोसेसिंग। बहुत सारा गर्म तेल पे अभी ये प्याज हम डालेंगे। देखिए प्याज जब तक लाल हो तो दिखा, मतलब आग पे ना लग जाए तो इसको थोड़ा हिलाएंगे। हाँ, क्योंकि वो लाल लाल हो जाएगा, जल जाएगा थोड़ा हमारा प्याज, इसलिए इसको धीमी धीमी आग से पकाए। और उसको देखिए बार बार कैसे लाल हो रहा है या नहीं, दिखाती हूँ। और मिर्ची भी दिया है, मिर्ची। और मेन इम्पोर्टेंट रोल है इसमें, मैंने इसको डाल दिया, देखिए पूरा ही डाल दिया। इसको मतलब ज़्यादा चिल्ली खाना है, स्पाइसी खाना है, तो इसको मतलब इसमें आप चिल्ली ऐड कर सकते हैं। और मेन चीज़ रहेगा नमक, दिखा दे। तो देखिए नमक, मैंने नमक अभी ऐड किया है, स्वाद अनुसार, ओके? देख सकते हैं कलर, अंडा था ऐड किया, तो हमने डिफरेंट स्टाइल से दिया। यह कलर गोल्डन कलर का आ रहा है, देखिए आएगा। और थोड़ा थोड़ा रेड होने दीजिए और चाउमीन भी दीजिए। वो अभी मिक्स करूँगा हमारा मेन रोल चाउमीन। तो अभी देखिए मैंने चाउमीन डाला है, इसको अभी बीच में से काटेंगे, जैसे केक काटते हैं ना, ऐसे। ठीक है, यहाँ पर मसाला जाएगा ना अंदर, तो इसको हम मतलब मिक्स करेंगे, सबको मिक्स करेंगे, तो मेरी सब बनी रही है, ओके? तो मिलते हैं, देखिए आ गया। अभी वक्त है इसको खाने का, और 5 मिनट तक वेट करेंगे। इसको अभी मिनट तक हो जाएगा और दिखाऊंगी। कंटिन्यू कीजिए मेरे के लिए। इसका ढक्कन बंद कर दिया, तो कंटिन्यू बाद इसका ढक्कन खोल दिया और थोड़ा कलर आने दीजिए, ओके? देखिए मैंने दिखाती हूँ, अच्छा कलर आया, देखिए। और अभी इसको मतलब सर्व करना बाकी।